नमस्कार। आज 3 सितंबर 2019। आज का दिन आप सबके लिए शुभ और मंगलमय हो। मैंने देखा है, ये मेरा अपना तजर्बा है कि हमारे यहाँ स्पेशलिस्ट बहुत होते हैं, विशेषज्ञ। भगवान ना करे अगर कोई बीमार हो जाए, थोड़ा सा सीरियस बीमार हो जाए, किसी का एक्सीडेंट हो जाए और वो 4 दिन चारपाई पर लेटा है, तो जो लोग हालचाल पूछने आते हैं वो सब स्पेशलिस्ट होते हैं। अपने आप बिना पूछे वो सलाहें देने लग जाते हैं कि हल्दी में ये मिला के ये लगाओ, ये दवाई खाओ, ये करो। बाबा रामदेव की तरह वो भी ऐसे ही करते हैं, आसन लगा के बैठते हैं, इस रोग को ये आसन करो, इस रोग को ये आसन करो, और बाद में जब खुद बीमार होते हैं तो सीधा एम्स में भर्ती। मैं देख रहा हूं पिछले हफ्ते 10 दिन हो गए, ये जो हमारे टीवी चैनल्स हैं वो सारे हिंदी टीवी चैनल्स जो फ्री डिश पर आते हैं, मेरे घर फ्री डिश है, टाटा स्काई भी है, मैं कभी देखता ना इसको। और जो अखबारें हैं उनमें एक बात बड़े जोर शोर से हो रही है कि इकोनॉमी में, अर्थव्यवस्था में स्लो डाउन चल रहा है। फिर वो एग्जांपल देते हैं, ऑटो सेक्टर में इतना स्लो डाउन है, टेक्सटाइल सेक्टर में इतना स्लो डाउन है, एम्प्लॉयमेंट इतनी घट गई है, इन्वेस्टमेंट इतनी घट गई है, वगैरह वगैरह। फिर वो सलाहें देते हैं कि सरकार को ये करना चाहिए, सरकार को ये। अरे मूर्खो, ये मोदी ने कभी किसी से पूछ के कोई काम किया है जो आपसे पूछेगा? बिल्कुल नहीं। और मनमोहन सिंह ने भी कभी नहीं पूछा होगा शायद। खैर, उसकी बात अलग है। ही वॉज ए स्पेशलिस्ट इन हिज फील्ड, वो इस बात के स्पेशलिस्ट थे। उन्होंने वो पढ़ाई की थी, वो कोर्स किए थे जो कि एक इकोनॉमिस्ट के लिए जरूरी है, जो कि एक अर्थशास्त्री के लिए जरूरी है, और वो रग रग जानते थे बीमारी कहाँ है और उसकी रिमेडी क्या है। मोदी साहब एक लीडर है, राजनेता है, इन्होंने ये पढ़ाइयां नहीं की, और इनके साथी जो हैं उन्होंने भी नहीं की। इसी करके बार बार गलतियां हो जाती हैं। तो टू err इज ह्यूमन, गलती हो जाना तो आदमी का स्वभाव है। तो जब पता लग जाता है कि गलती हो गई तो फिर आदमी उसको सुधार कर लेता है। जैसे सरकार आजकल सुधार कर रही है, कभी रिजर्व बैंक से पैसा लिया, कभी किसी सेक्टर को रियायत दी, कभी बैंकों को पैसे दिए। तो इस तरह सारी कोशिश तो ये है ना कि सब कुछ ठीक ठाक हो जाए, सब कुछ ठीक ठाक हो जाए। मोदी कोई देश का दुश्मन तो है नहीं, कोई जो देश को बर्बाद करने निकला है। और ना ही पहली सरकारों के जितने भी, चाहे कोई भी सरकार, देश के हित में ही किया होगा जो भी काम किया होगा। तो उनको इस तरह क्रिटिसाइज करना तो ठीक नहीं। और इस तरह टीवी चैनल्स पर बैठ के या अखबारों में लंबे लंबे लेख लिख के अपनी मुफ्त की सलाहें देना भी ठीक नहीं, जो कि ये लोग करते हैं। आप कभी देखना कोई टीवी चैनल 6-7 लोगों का पैनल बैठा होता है और एट द सेम टाइम 3-4 बॉलर, एक बोलने लगा, लेट अस सपोज कि मैं बोलने लगा, और साथ में ये भी बोलने शुरू हो गए, ये भी बोलने शुरू हो गए। फिर एंकर और जोर जोर से चीखने चिल्लाने लगती है। ज्यादा करके तो लड़कियां ही हैं एंकर। तो क्या समझे? अरे भाई, आप बोल रहे हो, आप डिस्कस कर रहे हो, या कि आप लड़ रहे हो? होम यू आर मेकिंग ए फूल। अपना बेवकूफ बना रहे हो, लोगों को बेवकूफ बना रहे हो। किसको बना रहे हो पता ही नहीं। और मुझे गारंटी है, मुझे ऐसा लगता है उनके चेहरे देख के कि उनको अर्थव्यवस्था के बारे में कुछ पता नहीं। उनको स्लो डाउन का मतलब तक पता नहीं, रिसेशन का मतलब तक पता नहीं। बड़े बड़े लीडर बोलते हैं। कल एक लीडर बीजेपी में है,
मुस्लिम हैं, बोल रहे थे हाँ थोड़ा रिसेशन आ गया है, परंतु यह कांग्रेस के कारण आया है। अरे मूर्ख कांग्रेस को कब की खत्म हो चुकी है, 10-50 मेंबर हैं भी उसके, तो उससे क्या होने वाला है। आप की पावर ज्यादा है, आपके मेंबर्स ज्यादा हैं, आपने 6 साल होने वाले हैं लगभग, तो अभी भी उसी को कोस रहे हो, अभी भी नेहरू को ही कोस रहे हैं। छोड़ो, ये मूर्खता है, ये मूर्खता है। काम की बात कर, जो कुछ आप पुलिस ही बनाई वो कितनी कामयाब हुई, नहीं हुई, तो उसको दोबारा ठीक करो। डॉक्टर साहब एक दवाई देते हैं किसी मरीज को, और थोड़ी देर बाद पता लगता है कि ये इसको माफ नहीं आई, एलर्जिक है या वैसे कोई प्रॉब्लम है, तो डॉक्टर उस दवाई को बदलता है, या फिर जो साइड इफेक्ट हो गया है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करता है। तो सरकार को करना चाहिए ऐसी कोशिशें। ये बातें कह के कि ये कांग्रेस कर रही है, ये फलाना कर रहा है, ये टिमकाना कर रहा है, लोगों को बेवकूफ, लोगों 70% लोग तो ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं रिसेशन क्या होता है, इन्फ्लेशन क्या होता है, डिप्रेशन क्या होता है, और बाकी रह गए 30%, उसमें से 20% तो वो लोग हैं जो कि अंधे भक्त होते हैं किसी न किसी के, बाकी रह गए 10% जो कि बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं। तो किसको बेवकूफ बना रहे हैं, और किसी को नहीं, आप अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। आपका हाल उस कबूतर की तरह है जो बिल्ली को देख भी लेता है फिर आंखें मूंद लेता है। इनके कहने से, सरकारों के कहने से कुछ नहीं होता। अगर रिसेशन है, अगर मंदी है तो है, कोई भी सरकार इस मंदी को नहीं रोक सकती, कुछ भी कर ले। मंदी एकदम नहीं आती, आहिस्ता आहिस्ता आती है, और एक नाम नहीं जाती, आहिस्ता आहिस्ता जाती है। उसी तरह जिस तरह बीमारी एकदम नहीं आती, बीच में काफी देर तक सिम्टम बनते रहते हैं, फिर बीमारी सामने आ गई, फिर लगातार दवाइयां दो तो दूर होती है। तो भाई ये तो था सरकार का, देश का हाल। मुझे असम का वो जो नेशनल रजिस्टर बनाया है इन्होंने, उसका एक मजाक याद आ गया, मैं आपको बता दूं, शायद आपको अच्छा लगे, शायद बुरा भी लगे, मेरे दिमाग में आ गया तो कह देते हैं। कल कल परसों 1-2 दिन में पीछे एक आदमी बोल रहा था कि हम 6 आदमी थे, 6 मेंबर थे एक ही परिवार के, और नेशनल रजिस्टर में हमने अपने कागज दे दिए, अपने डॉक्यूमेंट सारे दे दिए, तो मेरी माँ का नाम आ गया नेशनल रजिस्टर में, मेरे 2 भाइयों का नाम आ गया, मेरे बेटे का नाम आ गया, मेरा नहीं है। ये कैसा नेशनल रजिस्टर है, एक ही परिवार के, एक ही परिवार के लोग, आधे इंडियन हैं और आधे इंडियन नहीं। नेशनल रजिस्टर नाम की चीज का इन्होंने मजाक बना के रख दिया। आंखें बंद करके, दिमाग बंद करके, सोए सोए या किसी नशे नशे में ही कर रहे हो सारा कुछ। ये कैसे हो सकता है कि बाप हिंदुस्तानी है और बेटा हिंदुस्तानी नहीं है, या पूरा परिवार इंडियन है, हिंदुस्तानी है, और उनका एक मेंबर, लड़का या औरत या पिता या बापा, वो हिंदुस्तानी नहीं। इट इज द ग्रेट फुलिशनेस ऑफ द सिस्टम। सिस्टम की सबसे बड़ी मूर्खता है। अब धीरे धीरे शोर तो कम होने लग गया है, 370 का, कश्मीर का वगैरह, परंतु हालात अभी सुधरे नहीं है मेरा ख्याल, और अभी तक तो सुधरेंगे भी नहीं, अभी तक तो सुधरेंगे भी नहीं, क्योंकि बहुत बड़ा हेर फेर हो गया है, बदलाव हो गया है। और कश्मीर के ज्यादा करके लोग तो पहले भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा ही दिया करते थे। लाल चौक पर
राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए लाल कृष्ण आडवाणी को जेड सिक्योरिटी के अलावा और सुपर सिक्योरिटी भी चाहिए होती थी। तो अब अगर वहां के हालात ठीक नहीं हो रहे तो देयर इज नथिंग स्ट्रेंज। ये ऐसे क्वेश्चन कि बीबीसी वाले गलत खबरें दे रहे हैं, अल जजीरा वाले गलत खबरें दे रहे हैं, फजूल है। कोई गलत खबरें दे, कोई गलत खबरें ना दे, जो कुछ हकीकत है वो तो है ना। कश्मीर में टेलीफोन तक नहीं चला सकते तो पूरा कश्मीर तो गुलाम ही है, और गुलाम विरोध तो करेगा ही कि मेरी गुलामी दूर हो। इसमें क्या बड़ी बात है? लोग तो कहते हैं कहने दो, पाकिस्तान ने यह कहा, पाकिस्तान ने यह कहा। इस ऐसे कर करके आप अपनी और हिंदुस्तान महान देश की तौहीन कर रहे हैं। जो विश्व बीज पहले बीजा गया था और उसको उखाड़ने के लिए जो विश्व बीज आपने बीज दिया है, दोनों ही घातक है। इनको दूर करने के लिए लोगों का ध्यान दूसरी तरफ ना लगाओ, इसको रिमेडिफाई करो, इसको ठीक करो, तब होगी बात। 2008 या 2009 में मेरी एक स्टूडेंट थी, मैंने +2 करवा दिया था, फिर वो कॉलेज में चली गई थी, MA कर लिया। तो 2008 मतलब 14 तक पढ़ी होगी। फिर एक दिन मुझे बाजार में मिली, बड़ी खुश थी कि उसकी शादी हो गई। कल अचानक वो मुझे फिर मिली क्या, मेरे घर आ रही थी, तो रास्ते में मैं मिल गया। किधर जा रही हो जी? आपके घर जा रहे हैं। क्यों, क्या हुआ? आपको मिलना है। मैंने कहा पर मैं तो घर नहीं जा रहा। खैर किसी सुविधाजनक स्थान पर बैठ के तेरी बात सुन लेता। तो उसने स्टोरी जो सुनाई बड़ी दुखदाई थी। शादी हुई 14 में और 15 में परिवार में लड़ाई रहनी शुरू हो गई। 2-4 साल धक्के खाते खुदते गुजरे। अब वो बेचारी इतनी दुखी हुई अपने ससुराल से कि पुलिस में चली गई। पुलिस वालों ने केस दर्ज कर लिया, अब इंक्वायरी करेंगे। देखिए, जिस वक्त शादियां होती है ना, तो दोनों तरफ के जो फादर्स होते हैं वो एक दूसरे को मिलते हैं, गले लगाते हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं, जिसको कहते हैं मिलनी हो रही है। तो मिलनी के वक्त अंगूठियां तक देते हैं, कंबल देते हैं। ये इतना प्यार, इतना सम्मान आप भूल गए और अब एक दूसरे को गालियां बक रहे हैं। इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं रह गई। क्या कसूर है उस लड़की का? पढ़ी लिखी है, MA पास है। अगर आप कोशिश करते थोड़ी, वो कोशिश करती थोड़ी, तो उसको कोई सर्विस भी बड़ी ढंग की मिल जाती। जिंदगी बर्बाद कर रहे हो आप बच्चे की। खैर मैंने उसको सलाह दी जो वो तो दी, पर आप सभी से अनुरोध है कि अगर आपकी निगाह में कोई ऐसा केस हो जिसमें कोई लड़की अपने ससुराल वालों से दुखी हो, तो अपने आप को उस केस में इन्वॉल्व करिए और कोशिश करिए कि दोनों परिवारों में सहमति हो जाए, सुख शांति हो जाए। ऐसी बातें सुन के हमें दुख होता है। आज जिनका जन्मदिन है उनका हैप्पी बर्थडे। आज जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका जीवन सुखमय हो, मंगलमय हो।